तो मैं जैसे बोला कि मैं कानपुर में हूँ और बाइक मेरा दिया था सर्विसिंग के लिए। मोबिल चेंज होना था, कूलेंट चेकअप होना था, ब्रेक का भी प्रॉब्लम था थोड़ा बहुत। सो अभी शोरूम से फ़ोन आया, बट प्रॉब्लम ये है कि मेरा जो लेफ़्ट साइड वाला मिरर कोई तोड़ दिया था, वो नहीं मिली। फिर भी दूसरा एक तो शोरूम का पता मिला, मैं वहाँ जा रहा हूँ और अभी मैं ओला वाले को बुलाया हूँ। अभी जाऊंगा डायरेक्ट शोरूम, फिर वहाँ से बाइक लेके आऊँगा। मेरा प्लान ये है कि कल मैं यहाँ से आगरा निकल रहा हूँ। आगरा में मैं 1 डे स्टे करूँगा। 1 डे मतलब जो दिन पहुँचूँगा वो दिन रहूँगा, दूसरा दिन 11 बजे तक रहूँगा। फिर मैं जयपुर जाऊँगा। सो मैं आता हूँ शोरूम से, फिर मेरा बाइक को लेके फिर आप लोग को मिलता हूँ, बातें करते हैं। कानपुर बहुत गर्मी है, मैं इसलिए बाहर नहीं गया। अभी बाहर जा रहा हूँ, देखता हूँ अगर कुछ नज़र आएगा तो शूट करूँगा। Till then, take care, bye-bye, and always ride safe. I'm on way to pick up my vehicle. एक्चुअली मेरा बाइक और मैं ओला में चल रहा हूँ फैमिली के साथ। और बाइक नहीं, पहले मैं मिरर लूँगा क्योंकि मेरा लेफ़्ट साइड का मिरर कोई तोड़ दिया जो मैं था होटल में, और इसको लूँगा अगर In 200 meters at Brahmnagar Choraha, continue straight onto Roma Terrace. ओके गूगल माता। सो मिरर अगर अवेलेबल है तो मैं ले जाऊंगा, लेके फिर दूसरा वाला जो शोरूम है उसका फिट करके तुरंत ही होटल बैक करूँगा क्योंकि काफ़ी गर्मी है। कानपुर चल रहा है, बहुत गर्मी है। सी यू, बाय बाय, टेक केयर एंड ऑलवेज राइड सेफ। एंड दैट्स कानपुर। काफी भीड़ भड़ाका। Turn left onto Banajabar Road, Mall Road, then turn right at Iga Choraha. कोई भी ट्रैफिक सिस्टम नहीं है, तो जहाँ सोच रहा वहाँ जा रहा है। इनसाइड कानपुर सिटी, बट यार ताजुब की बात है कि यहाँ पे कोई भी ट्रैफिक सिस्टम है नहीं। जिसको जहाँ मर्जी जा सकते हो। मैं यहाँ से सीधा जाऊँगा अपने होटल, सामान रखूँगा, फिर गाड़ी लेके जाऊँगा शोरूम। और कुछ भी बोलो, इनसाइड टाउन चलाना बड़ा मुश्किल है और मुझे तो काफ़ी परेशानी लगती है। मैं चलाना नहीं मांगता हूँ इनसाइड टाउन।